Hello guys, welcome to Tech on Desk. हेलो गाइस, वेलकम टू अनदर वीडियो। आपके लिए लाए हैं एक बड़ी अनबॉक्सिंग। इसी के साथ राजा हमारे साथ है उसको अनबॉक्स करने के लिए, पर हमारे ओरिगैमीज आज हमारा साथ नहीं देंगे, सॉरी टू से। ये आ चुका है हमारा ऑर्डर। ये है यामा का कीबोर्ड, डिजिटल कीबोर्ड। इसका मॉडल नंबर है PSR F51 और 61 कीज़ के साथ। और चलिए कर लेते हैं इसकी अनबॉक्सिंग। और गाइस, ये डिज़ाइन किया गया है बाय यामा जापान और इसका प्राइस है अप्रोक्सीमेट 6800। क्योंकि हमने EMI पे मंगाया तो प्राइस थोड़ा 200 रुपीज़ ऊपर नीचे हो सकता है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इसकी अनबॉक्सिंग। ये गाइस ओपन हो चुका है, चलिए चेक करते हैं। ये है पावर एडाप्टर इसको चलाने के लिए। क्वाइट गुड। इसको चेक करते हैं बाद में, अपने अनबॉक्स कर लेते हैं कीबोर्ड। बॉक्स को हटा देते हैं। तो ये है गाइस यामा का कीबोर्ड। और अब चेक कर लेते हैं इसके अंदर दी गई एसेसरीज। ये है कुछ एसेसरीज, ये कवर बुक वगैरह लगाने के लिए। इसको इंसर्ट कर लेते हैं यहाँ पर। और इसके अंदर दिया गया एक रजिस्ट्रेशन कार्ड और एक यूज़र मैनुअल। तो दोस्तों अब कर लेते हैं इसको पावर ऑन। दोस्तों कीबोर्ड हो चुका है स्टार्ट और इसको चेक करते हैं। तो दोस्तों आप इस कीबोर्ड को खरीद सकते हैं। जो बिगनर्स हैं उनके लिए ये कीबोर्ड बहुत अच्छा है। और बाकी इसका रिव्यू हम अगली वीडियो में करेंगे। वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद। वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए चैनल को, ताकि आप लेटेस्ट वीडियोस अपने चैनल पर देख सकें। थैंक यू।